हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट टाइपिंग क्लास। तो जैसा कि आपको पता है कि हम अपने चैनल पर टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो डालते हैं और पूरी टाइपिंग जो भी हमारे किसी भी एग्ज़ाम में आती हैं उन सभी से रिलेटेड वीडियो हम इस चैनल पर डालते हैं। तो हमारा ये कोर्स चल रहा था कि हमारी अपर रो हो गई थी, लोअर रो हो गई थी और होम रो हो गई थी। ये तीनों रो हमने कंप्लीट कर ली थी। आज हमारी होम रो, अपर रो और लोअर रो तीनों का कॉम्बिनेशन चलेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अपनी वीडियो में। तो अगर आपने क्या किया है, होम रो और अपर रो और लोअर रो इन तीनों की प्रैक्टिस अलग अलग कर ली है, लेकिन आपकी स्पीड और एक्यूरेसी साथ में नहीं आ रही है, तो रीज़न सिर्फ एक ही हो सकता है कि आपने कॉम्बिनेशन प्रैक्टिस नहीं की है। तो ये आज की वीडियो कॉम्बिनेशन प्रैक्टिस के ऊपर ही है। आपको फुल कीबोर्ड कंट्रोल समझाएंगे इसमें, ठीक है। तो प्रैक्टिस शुरू करने से पहले ये 3 रूल क्लियर कर लेते हैं। पहला रूल है कि कीबोर्ड को आपको नहीं देखना है बिना कोई भी टाइपिंग करते हुए। और दूसरा रूल है कि हर बार जब हम की प्रेस करेंगे तो उसके बाद फिंगर को हम होम रो पर लेकर आएंगे, चाहे हम अपर रो में कर रहे हो चाहे लोअर रो में कर रहे हो। थर्ड रूल है कि स्पीड से पहले हमें एक्यूरेसी पर फोकस करना है। यही रूल जो है एग्जाम में टॉपर्स फॉलो करते हैं, ठीक है। तो अब हम धीरे धीरे पहले हम अपने हाथों को बाहर मूव करेंगे, यानी कि हम चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और यहाँ आते हैं होम रो प्लस अपर रो प्लस लोअर रो कॉम्बिनेशन, ठीक। यहाँ से हमें पहले हम करते हैं होम रो पर। तो ASDF JKL सेमीकलन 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 ASDF JKL सेमीकलन, ठीक। हम करेंगे ASDF और उसी फिंगर से जो थंब के पास होती है उसी से हम जी को प्रेस करेंगे। फिर हम HJKL सेमीकलन ASDF G HJKL सेमीकलन ASDF JKL सेमीकलन ASDF G HJKL सेमीकलन ASDF G, ठीक। तो इस 2 लाइन को आपको बार बार लिखना है, कम से कम 2 से 3 मिनट, 4 मिनट तो कर लीजिए कम से कम। उसके बाद हम करते हैं अपर रो QWER UIOP QWER UIOP QWER UIOP QWER UIOP QWER UIOP, ठीक। अब हम फिर से 5वां QWER, आगे है T बाय UIOP QWER T बाय UIOP QWER T बाय UIOP QWER T बाय UIOP, ठीक। 2 लाइन ये हो गई। हम करना है हमें बॉटम रो, ZXCV उसके बाद M डॉट और बैकस्लैश ZXCV M डॉट बैकस्लैश ZXCV M डॉट स्लैश ZXCV M डॉट बैकस्लैश ZXCV M डॉट स्लैश। फिर से हम वही 5 को लेके चलेंगे ZXCV फिर V, यहाँ से फिर हम आएंगे V होगा, फिर NM डॉट बैकस्लैश ZXCV NM डॉट बैकस्लैश ZXCV
CVVNM कॉमा डॉट बैकस्लैश। आपने देख ली कि हमने दो बार हर लाइन की प्रैक्टिस कर ली, लेकिन इन दो बार से कुछ नहीं होगा। आपको क्या करना है, कम से कम 5-5 मिनट तक हर रो की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, अब हम चलते हैं होम रो, अपर रो और लोअर रो दोनों को, तीनों को हम कनेक्ट करते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ हम करते हैं करेक्ट AQZSWX DECFRV। फिर से करें AQZSWX DECFRV। ठीक, फिर से एक बार करते AQZSWX DECFRV। ठीक है, नेक्स्ट लाइन पे आते हैं, हम करते हैं JUN KIM LO और ये लगाएंगे हम सेमीकोलन P और बैकस्लैश JUN KIM LO P सेमीकोलन P और बैकस्लैश JUN KIM LO फिर सेमीकोलन P और बैकस्लैश। इसी प्रकार ये हमारी मिला के हम इनको टाइप करना है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से हमारा क्या होगा कि फिंगर मूवमेंट और कंट्रोल दोनों बनते हैं इससे। अब हम करेंगे कुछ वर्ड की टाइपिंग। ठीक है, जिससे हमारी होम रो और बॉटम और अपर रो कॉम्बिनेशन हो जाएगा। जैसे हम कोई वर्ड ले लेते हैं TYP टाइप का WOR के वर्क EXAM एग्जाम FASTKEYVOARD SKILL इसके TYPE टाइप WOR के EXAM FASTKEYVOARD कीबोर्ड SKILL TYPE WOR के EXAM TYPE WOR के EXAM एग्जाम FASTKEYVOARD SKILL TYPE WOR के EXAM WOR के EXAM FAST। क्लियर, इसको आपको कम से कम 10 मिनट करनी है। ठीक है, ये 10 मिनट आपकी प्रैक्टिस होगी। अब हम जानते हैं कि हम कॉमन मिस्टेक क्या करते हैं, उन कॉमन मिस्टेक को अवॉइड करना है। अपर रो लोअर रो को प्रेस करने के बाद फिंगर हम वहीं छोड़ देते हैं, ये हमें अवॉइड करना है। फिंगर को हमें कहाँ लेके आना है, होम रो पर। कीबोर्ड को देखते हैं, इसको अवॉइड करना है, कीबोर्ड नहीं देखना है। स्पीड के चक्कर में एक्यूरेसी को गिरा लेते हैं, तो स्पीड नहीं बढ़ानी है, पहले हमें एक्यूरेसी बढ़ानी है। इन 3 गलतियों से हमारे एग्जाम में नंबर कट जाते हैं, जिससे प्रॉब्लम होती है। ठीक है, तो यदि आपने आज पूरी प्रैक्टिस की है तो कमेंट में लिखिए फुल कीबोर्ड रेडी, और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम एग्जाम टाइपिंग मॉक टेस्ट टाइम प्लस एक्यूरेसी दोनों को लेके आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हैप्पी टाइपिंग।